Hello friends, in the sequence of ENT lectures, in the previous classes, we have gone through the scriptural part of the otological disorders. Especially, we have discussed Shishu Samhita. We have already gone through Karnashul, Nad, Chvid and Badheve, as well as Karnasrav also. So, in the continuation of the scriptural aspect of the otological disorder, we will continue with Shishu Samhita references of next otological disorder. Any student having some difficulty with the Hindi language can also comment in the YouTube channel section. So, we can have the same class in English also. We are going to have this class in Hindi. So, let's start. And let me go through this list. And the primary four disorders we have discussed are Karnashul, Badheve, Chvid, and Nad. And Acharya Shishu has already also in the treatment part has said that we should treat all the four disorders in the same manner. So let me take the Karnarog section, then we'll start Karnarog modified finance. Okay, this is let me expand it also somewhat. Okay, so this according to Sister, there are 28 types of Karnarog. Karnarogon ki sankhya Sister ke anusar 28 unhone batayi hai. Or we have already concluded four main disorders. So let me go to open it now. Okay. So this is the last year of logical disorder. We have missed शिशु संहिता के बारे में पढ़ा था, वो कर्णस्राव था. और कर्णस्राव के संदर्भ में जो शिशु ने जो श्लोक लिखा है वो मैं आपके सामने एक बार रख देता हूँ. ड्रॉ, लेट मी टेक अ पेन नाउ. ओके, तो ये शिशु संहिता में शिरो अभिघात अथवा निमज्जतो जले प्रपातात अथवा विद्रदे प्रवेद तु पूयम श्रवणो अनावृत स्व कर्ण संस्राव इति प्रकीर्तित. तो ये श्लोक हमने किया था. इसके अतिरिक्त हमने इस चिकित्सा में भी जो है हमने शिक्षित में शैवालादि तैल और प्रियंगवादी तैल, ये दो विशेष रोगाधिकार के हमने कर्ण गुण में रोग में हमने दो तैल भी पढ़े थे. दिस कैन बी स्टेज कंपैटिबल विद CSN. इसको हम CSN से भी कंपेयर कर सकते हैं. अब अगला डिसऑर्डर हम देखने जाते हैं, वो है कर्णकंडू और कर्णभूत. कर्णकंडू और कर्णभूत. अब आप देख सकते हैं कि केवल क्लिनिकल प्रेजेंटेशन को शिष्युत आचार्य शिष्युत ने व्याधि का नाम दिया है. कर्णकंडू का मतलब इट इज नॉट मॉडर्न में तो इचिंग रिप्रेजेंट इचिंग ऑफ द कैनाल एंड द ईयर, लेकिन इनको इन्होंने एज अ क्लिनिकल प्रेजेंटेशन को रोगी रोग का ही नाम दे दिया, व्याधि का नाम ही कर्णकंडू रखा है. कर्णभूत इज सजेस्टिव ऑफ अ वैक्स पैथोलॉजी. Wax is not a pathology, actually it's a pilosebaceous gland which are physiological, they are not pathological. But when there is a failure of shifting of this wax from medial to lateral side, then it can lead to infection, and infection leads to a mass of this wax into the canal, which can cause a hearing loss and even pain and tinnitus as well. तो कर्ण कंडू के संदर्भ में श्लोक क्या लिखा, क्या लिखा, कफेन कंडू प्रचितेन कर्ण विषम भवे श्रोतुसी कर्ण संगीत. यानी कि जो कर्ण में जो कफ दोष की प्रधानता से कंडू हो तो कर्ण कंडू रोग जानना चाहिए, ऐसा आचार्य शिष्युत ने कहा. तो केवल क्लिनिकल प्रेजेंटेशन को ही रोग का नाम दिया है, और श्लोक की हिंदी करने पे पता चलता है कि कर्ण स्रोत में या कर्ण में जो स्थित जो कफ दोष है वह अत्यधिक मात्रा में कर्ण कंडू करता है. इसको कर्ण कंडू जानना चाहिए.
और इसी की अगले इसी वर्ष में अगली लाइन में कर्णभूत के विषय में लिखा, विशोषिते श्लेष्मणि पित्त तेजसाम, विशोषिते श्लेष्मणि पित्त तेजसाम नणाम भवेत स्रोतसी कर्णभूत। यानी कि वही जो कफ दोष है कर्ण स्रोत में स्थित, वो पित्त दोष की प्रधानता से स्थिरीभूत होकर, स्थिरीभूत सॉलिडिफाई होकर, सॉलिडिफिकेशन होके, और इट लीड्स टू कर्ण भूत। कर्ण भूत इज नथिंग बट वैक्स, वैक्स इन अ पैथोलॉजिकल फॉर्म, पैथोलॉजिकल फॉर्म इज अ इंपैक्टेड वैक्स, इंपैक्टेड वैक्स। वैक्स इटसेल्फ इज नॉट अ pathological presentation. So when wax is form some kind of obstruction, that is called as impaction of the wax, and it is also called as karnabhut in Ayurvedic classical scriptures. So karnabhut ko aap impacted wax samajh sakte hain, aur iske sandarbh mein jo etiopathologist ke bare mein kaha ki jo pehle se sthit kapha hai वो पित्त के तेज से स्थिरीभूत होकर कर्णभूत की उत्पत्ति करता है। तो इसको वाग्भट्ट ने जो है इसको अलग व्याधि लिखा है, वो अगले हम कर्ण प्रतिनाह के संदर्भ में पढ़ेंगे, वहां पे उन्होंने इंफेक्टेड वैक्स के लिए अलग से श्लोक लिखा है। चिकित्सा में कहा कि इसमें नाड़ी स्वेद वमन धूम्रपान और कर्णपूर्ण व तीक्ष्ण शिरोविरेचन का प्रयोग करना चाहिए, कर्ण कंडू में और कर्ण वर्ष में, कर्ण वर्ष वर्ष भी कहते हैं और भूत भी कहते हैं और कर्ण मल भी कहते हैं, मल भी कहते हैं, भूत भी कहते हैं और भूत भी कहते हैं और वर्ष भी कहते हैं, एक ही बात है ये। प्रक्लेद धीमान कहते फेरेन विलाय माने, यानी कि जो जो इम्पैक्टेड वैक्स है उसमें तेल से आप प्रक्लेदित कर और द्रवीभूत करके उसको शलाका यंत्र द्वारा उसका आहारण कर्म करना चाहिए। जो अश्विद शस्त्र कर्म है उसमें कर्णमल का आपको आहारण कर्म करना चाहिए, ऐसा उन्होंने सूत्र 25 अश्विद शस्त्र कर्मणीय अध्याय में भी कहा कि कौन सी व्याधि में कौन सा अश्विद शस्त्र कर्म करना चाहिए। तो उसमें कर्णभूत में, मूढ़ गर्भ में और त्रिशर्करा में, इन तीनों में जो है आपको आहारण कर्म करना चाहिए। आहारण का अर्थ जो है वो एक्सट्रैक्शन से ले सकते, तो एक्सट्रैक्शन से ले सकते हैं कि एक्सट्रैक्शन करना चाहिए, लेकिन उससे पहले उसको आपको लिक्विफाई करने के लिए कर्णपूर्ण के लिए तेल का प्रयोग करें, फिर जो 28 प्रकार की शलाकाएं बताई उसमें से आपको आहारण कर्म करके और इसको निकाल देना चाहिए। उसमें मॉडर्न में बिकॉज कर्ण कंडू तो इचिंग इन द ईयर है, लेकिन द मोस्ट कॉमन डिसऑर्डर विच लीड टू इचिंग इन द कैनाल इज प्रॉब्ली ऑटोमाइकोसिस, दैट इज फंगल ओटाइटिस एक्सटर्ना। तो वो हम पिछली जब मॉडर्न हमने पढ़ा था तो उसमें पढ़ चुके हैं। अब अगला डिसऑर्डर जो है इसी श्रृंखला में, दैट इज कर्ण प्रतिनाह, कर्ण प्रतिनाह, और ये बड़ा जो है वो चैलेंजिंग डिसऑर्डर, चैलेंजिंग का मतलब इसके बारे में अलग अलग लोगों की अलग अलग मत है कि ये इसको किससे हम समझ सकते हैं, ये जादी किस तरह की है। तो कर्ण प्रतिनाह, प्रतिनाह का अर्थ है विपरीत मार्ग से आना, विपरीत मार्ग से ऑब्स्ट्रक्शन होना। तो बहुत ही यूनिक डिसऑर्डर है और उसको एक बार पढ़ेंगे, उसके बाद हम आगे बात करते हैं कि यूनिक क्यों है ये। स कर्ण विट को, अब श्लोक लिखा है, स कर्ण विट को द्रवताम यता गतो विलायितो घ्राण मुखम प्रपद्यते तदा स कर्ण प्रतिनाह संकितो भवेद विकार शीर्षो अभितापन। वही कर्ण विट जो है, कर्ण विट क्या है, वो वैक्स द्रवता को प्राप्त होकर, विलायितो का मतलब लिक्विफाई होकर, घ्राण मुखम प्रपद्यते यानी कि नासा और मुख में प्रेरित होता है, जाता है, नासा और मुख की तरफ जाता है। वही कर्ण
जो मल है वो द्रव्यता को प्राप्त होकर नासा और मुख से बाहर आता है, गमन करता है, प्रेरित होता है। तो तदा स कर्ण प्रतिना, इसको कर्ण प्रतिना जानना चाहिए, भवेत विकार है। और इस व्याधि में शिरो अभिताप यानी कि शिरशूल की भी उत्पत्ति होती है, रोगी को शिरशूल भी होता है, शिरो अभिताप भी होता है। तो शिरशूल ऐसा कहा, टीकाकारों ने भी इस तरह से कहा। तो अब इसको मॉडर्न में कंपैरिजन देना बड़ा कठिन होगा, क्योंकि ऐसी बिकॉज बैक तो इट इज इन द आउटर टू थर्ड ऑफ द कार्टिलेजिनस पार्ट ऑफ द केनाल। अगर आप एक बार एनाटॉमिकल सेंस देखें, दिस विल बी द पिना एंड दिस विल बी द केनाल, द आउटर इज अ कार्टिलेजिनस केनाल एंड द मीडियल 1/3 इज अ बोनी केनाल, एंड देन वी हैव गॉट अ टिम्पैनिक मेम्ब्रेन, देन वी हैव गॉट अ मिडल ईयर, देन द यूस्टेशियन। तो इस व्याधि में जो वैक्स है वो एक तो रेट्रोग्रेड जाना पड़ेगा, उसको टिम्पैनिक मेम्ब्रेन परफोरेट करके यूस्टेशियन ट्यूब में आना पड़ेगा, और उसके बाद वो नासा से ही या मुख से बाहर आ सकती है। तो बड़ा कॉन्ट्रोवर्शियल डिसऑर्डर है कि इसको किस डिसऑर्डर से कंपैरिजन दें। तो इसके बारे में जो है पूरा कम्युनिटी, जो शास्त्र की कम्युनिटी जो बात करती है, वो इस बारे में बहुत कंसेंसस नहीं है। और ये डिसऑर्डर यूजुअली देखने को नहीं मिलता है, क्योंकि इन ऑर्डर टू ग्राम मुखम प्रपद्यते के लिए वो भी वैक्स के वैक्स को एक तो मिडल ईयर में जाना पड़ेगा, और वहाँ से यूस्टेशियन ट्यूब और से होते हुए से तभी वो नासा और मुख से प्रेरित हो सकता है। लेकिन फिर भी रिजर्वेशन के साथ इसको टिम्पैनिक मेम्ब्रेन परफोरेशन से कुछ लोग कंपैरिजन देते हैं। और भागवत ने, आचार्य हृदयकार और संग्रहकार ने इस श्लोक को पूरी तरह से बदल दिया। उन्होंने इस श्लोक को नहीं माना है, क्योंकि कॉन्ट्रोवर्शियल है ये बात, प्रैक्टिकली भी कॉन्ट्रोवर्शियल है, क्योंकि एक तो वैक्स जो है केनाल हैज गॉट अ नेचुरल शिफ्टिंग मैकेनिज्म विच वर्क्स फ्रॉम लेटरल टू मीडियल टू लेटरल। सो इन एनी केस वैक्स इट विल बी वेरी डिफिकल्ट फ्रॉम शिफ्टिंग ऑफ द वैक्स फ्रॉम लेटरल टू मीडियल, एंड द प्रेजेंस ऑफ द वैक्स इन द मिडल ईयर इनडायरेक्टली ऑल्सो सजेस्ट देयर इज अ टिम्पैनिक मेम्ब्रेन परफोरेशन ऑल्सो। सो In this case is a controversial disorder. तो वाग्भट ने इसको हटा के और नया एक श्लोक लिखा, वो ज्यादा ठीक लगता है। वातेन शोचिते श्लेष्मा, वात से अवशोषित होकर श्लेष्मा, श्रोतो लिम्फपेतो भवे। लिम्फपेतो का मतलब केनाल में, स्रोत में, कर्ण स्रोत में वात से श्लेष्मा अवशोषित होकर वो केनाल के वॉल पे जो है वो ऑब्स्ट्रक्ट हो जाता है, केनाल की वॉल पे जो है वो फिक्स हो जाता है। और फिक्स हो जाने का मतलब वो मूवमेंट नहीं करता, वो बाहर नहीं आता। वैक्स के बारे में बात करते हैं, और पेशेंट को जो है वो रुग गौरव पीधानम च, उसके पीड़ा होगी, गुरुता होगी, और पीधान का मतलब है सेंस ऑफ ऑब्स्ट्रक्शन हो। तो प्रतिनाह से संगीत है, इसको कर्ण प्रतिनाह जानना चाहिए, कर्ण प्रतिनाह जानना चाहिए। तो वातेन शोचित, तो उन्होंने जो ये कॉन्ट्रोवर्शियल टॉपिक था कि घ्राण मुखम प्रपद्यते वो भी वैक्स का, तो उसको हटा के एक नया श्लोक लिखा, वातेन शोचित श्लेष्मा स्रोतो लिम्प पेतो भवे रुग गौरव पीधानम च। तो उन्होंने कहा कि बात की वजह से श्लेष्मा जो है वो रूक्षता को प्राप्त होकर और वहीं स्रोत में ऑब्स्ट्रक्शन करती है, और उसकी वजह से रोगी को पीड़ा, गुरुता और सेंस ऑफ ऑब्स्ट्रक्शन होती है। तो दिस इज अ क्लियर इंडिकेशन ऑफ इंपैक्टेड बैक्स के इंपैक्शन के बारे में लिखा है। इसकी चिकित्सा में शिष्यों ने कहा कि स्नेहन स्वेदन का प्रयोग कर उसके पश्चात शिरोविरेचन करना चाहिए। तो जैसे मैंने कहा कि ये कॉन्ट्रोवर्शियल डिसऑर्डर है, फिर भी बहुत लोग इसको टिम्पैनिक मेम्ब्रेन परफोरेशन से ही कंपेयर करते हैं, बहुत सारी बुक्स में भी इसी से किया गया है। क्रमीकरण, तो क्रमीकरण नेक्स्ट डिसऑर्डर है। यदा तु मूर्छन्तु अथवा अपि जन्तव, यानी कि कर्ण के अंदर
यानी कि अंदर मूर्छंती पतंती, मूर्छंती का अर्थ है पतंती, पतंती का मतलब उत्पत्ति हो जाती है कृमि की, इसमें मक्षिका आदि के द्वारा कर्ण में मूर्छंती जंतु, जंतुओं की उत्पत्ति सृजंती पतंती मक्षिका आदि द्वारा कर्ण में जो है वो कृमि की उत्पत्ति हो जाती है और उसको चिकित्सा नहीं करने पर उसमें जो है कोष आदि उत्पत्ति हो जाती है, कोष आदि व्रण की उत्पत्ति हो जाती है और इसके पश्चात इसमें कृमि की उत्पत्ति हो जाती है। तो सामान्य कृमि कर्ण इसको व्याधि को नाम दिया है और इसमें चिकित्सा में जैसे कृमि की चिकित्सा करते हैं वैसी ही चिकित्सा कृमि में इसमें करने, कृमि नाशक चिकित्सा का प्रयोग करने चाहिए। और कृमि चिकित्सा में आपको तीन प्रकार की जो चिकित्सा पढ़ाते हैं अपकर्षण प्रकृति विघात और निदान परिवर्जन, तीनों का प्रयोग इसमें करना चाहिए। इसके अतिरिक्त जो है आपको धूपन कर्म भी कर सकते हैं कि आपको जो है जो निर्धूम अग्नि पर बैंगन को आप रखें और पेशेंट को उसका धुआं निश्वासित करना चाहिए और कर्ण में धूपन कर्म भी करना चाहिए। इसके अतिरिक्त गौमूत्र में हड़ताल को मिलाकर तो उससे भी कर्ण को करना चाहिए। वाग बट ने इसमें कटु तेल यानी कि सरसप तेल का भी प्रयोग बताया है, ठीक है। इसको मॉडर्न में यू कैन कंपेयर विद फॉरेन बॉडी ऑफ द ईयर, फॉरेन बॉडी ऑफ द ईयर। तो इसमें तो कोष की उत्पत्ति बताई और कृमि की उत्पत्ति बताई, मांस रक्त में और त्वचा में कोष की उत्पत्ति के पश्चात कृमि की उत्पत्ति बताई है। तो ये व्याधि जो है वो कृमि कर्ण है, बहुत इंपॉर्टेंट नहीं है लेकिन फॉरेन बॉडी हम ईयर में पढ़ चुके हैं। नेक्स्ट इज कर्ण विद्रधि, कर्ण विद्रधि, कर्ण विद्रधि के बारे में हम सुश्रुत का ही मत ज्यादा पढ़ेंगे, अभी हमने पहले भी बात की और जहाँ पे रिलेवेंट होगा वहां पे हम संग्रहकार और संग्रहकार का मत भी पढ़ेंगे। तो सुश्रुत ने जो श्लोक लिखा है इसमें वो कहा शताभिघाताद प्रदवस्तु विद्रधि, शताभिघाताद प्रदवस्तु विद्रधि भवेत् तथा दोषो कृतो अपरः पुनः रक्तम पीतम अर्णम अस्त्रम आश्रवेत प्रतोदुमायन दाचोस्वान। तो दो प्रकार की विद्रधि इसमें कहा, एक तो क्षतादि से यानी कि अभिघात से यानी कि ट्रॉमेटिक विद्रधि, तो इसको हम ट्रंकलोसिस से कंपेयर कर सकते हैं। ट्रंकलोसिस इज पायोजेनिक फॉलिकुलाइटिस, पायोजेनिक फॉलिकुलाइटिस, हियर फॉलिकुलर इन्फेक्शन एज अ रिजल्ट ऑफ पायोजेनिक इन्फेक्शन particularly by virtue of presence of bacteria, especially Staphylococcus aureus. So, शताभिघात से यानी कि ट्रॉमा से या फिर दोष विद्रधि, दो प्रकार की विद्रधि कही कि या तो शताभिघात और अभिघात से, दूसरी दोषों की वजह से जो विद्रधि होगी उसको कर्ण विद्रधि की संज्ञा दी, सामान्य विद्रधि के समान ही इसकी चिकित्सा भी कही और इसमें किस तरह का स्राव की बताया कि रक्त पीत अरुण और अरुण वर्ण का और आश्रम का मतलब रक्त का स्राव भी होता है। तो स्राव कैसा है, रक्त भी है पीत भी है अरुण वर्ण का है और रक्त के वर्ण का स्राव, रक्त स्राव भी है। और इसके अतिरिक्त शोध होगा बर्निंग सेंसेशन होगी, धुमायन होगा और चोट आदि पीड़ाएं भी जो है इसमें होंगी। तो इस व्याधि को जो है वो कर्ण विद्रधि जानना चाहिए। चिकित्सा इसकी सामान्य निदान में जो शिष्य ने विद्रधि की चिकित्सा बताई वैसी ही चिकित्सा करनी चाहिए। इसके अगला जो व्याधि है शिष्य का अनुसार वो कर्णपाक, ये भी बिल्कुल क्लिनिकल प्रेजेंटेशन कहा। इसको हम मॉडर्न में अगर कर्णपाक को देखते हैं तो दैट विल बी एक्यूट डिफ्यूज उटाइटिस एक्सटर्नल, उटाइटिस एक्सटर्नल भवेत प्रपाक है खलु पित्त कोपित विकोथ विक्लेदश करणियो वही प्रपाक होकर पित्त के द्वारा कैनाल, कैनाल की कर्ण स्रोत में पाक होकर विकोथ का मतलब मैसरेशन, मैसरेशन होगा
और विक्लेद का मतलब प्यूट्रीफैक्शन की तरह होगा, प्यूट्रीफैक्शन होगा, तो मैसरेशन होगा, प्यूट्रीफैक्शन होगा और एक्यूट इंफ्लामेटरी सीक्वेंस होगा पित्त की वजह से कैनाल में, कर्ण स्रोत में, तो उसको कर्णपात जानना चाहिए। तो सामान्य डिसऑर्डर है बिल्कुल। और सुषुप्त ने इसकी चिकित्सा में कहा कि इसकी चिकित्सा जो है वो पित्तज विसर्प के समान करनी चाहिए। तो आपको याद रखना पड़ेगा कि कर्णपात की चिकित्सा पित्तज विसर्प के समान करनी चाहिए। इसके अतिरिक्त इसमें आप मुदयस्थि, विदारी आदि का भी लेप वगैरह भी कर सकते हैं और गौरी आदि व्रत का भी विधान इसमें बताया है। तो इसमें डिफ्यूज ओटाइटिस एक्सटर्ना से आप कंपेयर कर सकते हैं। और नेक्स्ट डिसऑर्डर इसी श्रृंखला में है कर्णपूति या पूतिकर्ण, दोनों ही ठीक है। तो इसमें लिखा, श्लोक लिखा है, स्थिते कफे स्रोत सी पित्त तेज साम, वही कर्ण स्रोत में जो स्थित कफ है पित्त के तेज से, पित्त तेज साम विलाय माने, विलाय माने का मतलब लिक्विफाई होकर, लिक्विफिकेशन होकर ब्रज संप्रतापवान अवेदना व अपि अथवा सब वेदनो घनम प्रवेत पूति पूतिकर्ण का, यानी कि प्राइमरी फीचर जो कार्डिनल फीचर है इसका वो है फाउल स्मेलिंग डिस्चार्ज, फाउल स्मेलिंग डिस्चार्ज ऑफ द कैनाल और द ईयर, तो ये इसका कार्डिनल फीचर है। तो वही कफ जो है जो पित्त के तेज से द्रवता को प्राप्त होकर या तो वेदना सहित या वेदना रहित घनम थिक डिस्चार्ज होगा और ये फाउल स्मेलिंग होगा, इसको जो है पूतिकर्ण जानना चाहिए। चिकित्सा में इसकी आचार्य शिक्षित ने कहा कि इसमें जो है त्रिदुग्ध में रसांजन को मिलाकर और शहद को मिलाकर पूतिकर्ण में कर्ण पूर्ण करना चाहिए। इसके अतिरिक्त भाव प्रकाश में इसमें कुष्ठादि तेल, वैचर्य रत्नावली ने भी कहा कुष्ठादि तेल का प्रयोग करना चाहिए क्योंकि ये फाउल स्मेलिंग डिस्चार्ज है, तो डेफिनेट सजेशन है कि बोन डिस्ट्रक्शन है और इट कैन बी कंपेयर्ड विद अ अनसेफ पीएच, अनसेफ पीएच, ठीक है। तो इसके पश्चात जो है हमारा एक या दो डिसऑर्डर और बचेंगे, उसके बाद हमारा शास्त्रीय अध्ययन ऑटोलॉजिकल कर्ण रोगों का पूरा होगा। उसके पश्चात वी विल स्टार्ट विद एनाटॉमी ऑफ द नेजल कैविटी, राइनोलॉजी हम शुरू करेंगे, नेजल कैविटी पढ़ेंगे, उसके बाद पैरानेजल साइनसिस पढ़ेंगे एंड उसके बाद हम जो नासा रोगों के बारे में जो शास्त्रीय अध्ययन है वो शुरू करेंगे। तो थैंक यू फॉर वॉचिंग द वीडियो, थैंक यू वेरी मच।